फैक्ट नंबर 5, सबसे पहले हॉट एयर बलून में एक डक, एक शीप और एक रोस्टर यानी मुर्गा बैठा था। फैक्ट नंबर 4, एक घोड़ा एक आँख से आगे देख सकता है और एक आँख से पीछे देख सकता है। फैक्ट नंबर 3, अगर आप कंगारू की पूंछ को ज़मीन से हटा देंगे तो वो कूद नहीं सकता। फैक्ट नंबर 2, एक बार एक इंसान ने एक इनविजिबल आर्ट वर्क के लिए $10,000 दिए थे। फैक्ट नंबर 1, जो ट्विटर की बर्ड है उस बर्ड का नाम है लैरी। क्या आपको ये फैक्ट्स पहले से पता थे? अगर नहीं तो कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।